अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम कायनात है और मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं आम का जूस। पानी वाला, दूध वाला नहीं बनाना। उसके लिए सबसे पहले मैंने आम लिए हैं। मैंने 3 आम इकट्ठे काट लिए थे। आप एक आम से भी बना सकते हैं। एक आम से आराम से 7 से 8 लोगों का बन जाएगा जूस। 1 किलो वाला बड़ा आम जो होगा उसके अंदर हमने उसको धो के काट लेना है, छील के, और फिर उसको ब्लेंडर में डाल देना है। उसमें 3 से 4 डब्बियाँ मैंने छोटी रखी हैं, उनसे डाला था। आप अपने हिसाब से जितना आप चाहें वो डाल दें चीनी, और उसके बाद आपने डाल लेना है पानी और इसको अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लेना है। जब सब चीज़ें अच्छी तरह मिक्स हो जाएंगी तो उनको एक जग में, या मैंने इधर बाउल में निकाल लिया था क्योंकि हमारे पास बड़ा जग नहीं था। मैं 7 से 8 लोगों के लिए बनानी। फिर हमने ले लेनी है बर्फ़, उसको हमने तोड़ के बाउल में डाल लेना है, या आपने जग में डालना है तो जग में डालें और अच्छी तरह ठंडा कर लें ताकि पीने में मज़ा आए। और इसके अंदर अगर आप चाहें तो छोटे छोटे टुकड़े करके आम के भी डाल सकते हैं, और ऊपर से गार्निश करने के लिए पुदीना भी डाल सकते हैं, या फिर वैसे आप डालना चाहें तो थोड़ा सा पुदीना डाल लें अगर आप नहीं चाहते, क्योंकि हमारे घर में कोई नहीं पुदीने को इतना पसंद करता है, इसलिए मैंने सादा रखा है आम के जूस को। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और बताइएगा कि मेरी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं। आप कमेंट में ये भी बताइएगा कि मैं उर्दू के साथ पंजाबी में मिक्स करूं या ऐसे ही कंटेंट ठीक है। अल्लाह हाफिज़।